हेलो दोस्तों ये है मेरे पास में टीवीएस रेडियन। गाड़ी देख लीजिए कितनी चली है, 2510 किलोमीटर चली है। और इसकी एक इंजन की आवाज़ सुनो आप, उस आवाज़ को महसूस करना किस चीज़ की आवाज़ है। ये आवाज़ है इसके अंदर दोस्तों। ये इस तरह की आवाज़ कभी गाड़ी तिरछी करने पे आती है, कभी नॉर्मली ऐसे ही आ जाती है, लेकिन आती कभी कभी है ये आवाज़। परमानेंट ये आवाज़ नहीं आती है। और मैंने इसकी मैग्नेट की कोयल वगैरह मैग्नेट सभी कुछ चेक कर लिया है, लेकिन ये आवाज़ नहीं गई है। उसके बाद मैंने इसका हेड ओपन किया है गाड़ी का। जब आवाज़ नहीं जा रही थी तो हेड ओपन करने के बाद कुछ चीज़ें मुझे इसमें नज़र आ रही है, क्योंकि एक बार मेरे पास में BS6 स्पोर्ट आई थी इसी प्रॉब्लम की। ये वाला बैरिंग नीचे सरका हुआ है इसका, यानी केम में थोड़ा सा ऊपर रहना चाहिए। बहुत सी केम की कटिंग थोड़ी ज़्यादा हो जाती है, तो ये बैरिंग यानी कि इस बैरिंग के नीचे एक वाशर लगनी मांग रही है। एक वाशर इसके नीचे अगर लग जाएगी तो ये केम क्या करती है, जब गाड़ी तिरछी होती है तो ये केम ऊपर नीचे आगे पीछे होती है। अभी आप देख सकते हो ये बैरिंग इसके नीचे बैठा हुआ है, फेस से नीचे है बैरिंग, जबकि फेस से नीचे नहीं होना चाहिए था। तो ये केम शाफ्ट ऊपर नीचे सरकती रहती है, उस वजह से ये हेड में टकराकर आवाज़ कर रही है। और इसकी दूसरी चीज़ मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ, जो इसके रोकर है दोस्तों। एक बार ये स्पोर्ट में मेरे पास प्रॉब्लम आई थी, तो मैंने क्या किया था, इसके रोकर की जो पिन होती है वो पिन एक दूसरे की मैंने चेंज कर दी थी। यानी कि जिस रोकर में लगी हुई है उसमें से निकाल के दूसरे रोकर में लगा दी थी और उसके निकाल के दूसरे रोकर में लगा दी थी। तो ये आवाज़ हमारी उस समय गायब हो गई थी इस तरीके से। और इसी तरीके से मैं करने वाला हूँ। बैरिंग के नीचे मैं वाशर लगाने वाला हूँ और रोकर की पिन चेंज कर चुका हूँ। तो अब इसके अंदर आवाज़ नहीं है दोस्तों। पहले की तरह जो आवाज़ कर रही थी गाड़ी, एकदम से एक चिटर चिटर टाइप की आवाज़ आया करती थी, इसमें आ रही थी यानी कि, लेकिन अब वो आवाज़ नहीं आ रही है गाड़ी के अंदर। तो इसी तरीके से स्पोर्ट को मैंने ठीक किया था और ये गाड़ी भी इसी तरह की प्रॉब्लम कर रही थी, ये भी अब ठीक हो चुकी है। तो मेरा कहने का पर्पज़ ये है, अगर आपके पास भी इस तरह की गाड़ी आती है तो उसकी केम शाफ्ट का वो बैरिंग आपको ज़रूर चेक करना है। बैरिंग चेंज नहीं करना, केवल उसको निकाल करके उसके नीचे आपको वाशर लगानी है। और वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर करें, कमेंट में ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। थैंक यू।